असलक्रम रबरकू जैसे कि आज इतला मिली है कि कुछ बीजेपी सरकार जो है सलेबस में से जो है मुग़ल हिस्ट्री का नाम जो है मुग़ल बादशाहों का नाम निकाल दिए हैं तो उसमें से सेलेबस सेवन क्लास के बच्चों में से इससे कुछ मैंने अखबार में आज पढ़ा तो मुझे बड़ा अफ़सोस हुआ कि इनकी जो सोच है इनकी जो घटिया सोच है कि मुगल मुग़ल का जो इतिहास है वो तामद तक आप सलेबस में से निकाल सकते हैं लेकिन दुनिया के इतिहास में से नहीं निकाल सकते जैसे लाल किला ताजमहल ये जो मुग़ल मॉनमेंट्स है और मुगल मोनमेंट्स का जो इतिहास है तो मैं जैसे आपको बोला कि घटिया सोच वालों की घटिया जो है क्योंकि जितनी जितना इंसान रहता है उसकी सोच वैसी रहती है तो उससे कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं है अगर इतना ही मुग़लों के नाम से मुग़ल एम्परर्स के नाम से आपको इतनी नफरत है तो हिंदुस्तान की जो है थर्टी परसेंट जो ख़बर है ताजमहल खबरस्तान हमायन टोम ये जो खबरस्तान है ये खबरस्तानों से जो है तीस परसेंट की रेवेन्यू आती है तो फिर आप रेवेन्यू भी मत लो आप जब आपको मुगल हिस्ट्री से आपको इतना नफरत हो गई है मुगल के टोपी से आपको इतनी नफरत है मुगलों के नाम से आप जो है कॉन्ट्रोवर्सी पैदा करें तो ऐसे कुछ फ़र्क पड़ने वाला नहीं है क्योंकि जो आप इतना ही मुगल से आपको इतना चिड़ है तो हर साल जो है आप लाल किले पे जाके जो है तिरंगा लहराते हैं हमारे 1947 फोर्टी सेवन नेहरू जी से लेते हैं तो मुग़लों से इतनी नफरत है तो फिर तिरंगा भी नहीं चढ़ाना चाहिए वहाँ पे उनके मकान पे उनके खबरों से 30 परसेंट की रेवेन्यू ले रहे हैं आप हिंदुस्तान को जी मिल रही है आप उठा के देखिए राज्यसभा की रिपोर्ट है और लास्ट ईयर का जो हाइएस्ट रेवेन्यू जो आया है वो खबरस्तान ताजमहल से मिला है बहरहाल तो क्योंकि मैं ये पैगाम देना चाह रहा था ये सिर्फ कुछ नहीं है ये बीजेपी के पास कोई काम धंधा नहीं है ये दो कौड़ी की सरकार सिर्फ हिंदू और मुसलमान को लेकर चलना और आपस में जुड़ना है हमें कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है ना कोई कोई भारतीयों को इसका फ़र्क पड़ने वाला है दुनिया जब तक कायम है पढ़ने से कि जिलों में डाले से कुछ होने वाला नहीं है वो तो दुनिया हमेशा ताक्यामत तक ता याद रखेंगी जजदा खैर जय हिंद मुगलन का इतिहास औरंगजेब कौन होता हा भारत त्याला सत्तावीस वर्ष जमलं नाही मराठ्यांचं साम्राज्य ताब्यात गेलं इथंच तो मेला गाडला गेला, गेला। त्याला हा इतिहासच आहे ना हा आपला पराक्रमाचा इतिहास आहे म्हणजे त्याचं स्वतःच म्हणजे काय म्हणतात सुख संपत्ती सगळं दिल्लीत सोडून आग्रा सोडून तो इथं आलाय महाराष्ट्रात सत्तावीस वर्ष थांबलाय की केव्हा मराठ्यांना ताब्यात घेऊन त्याला जमलं नाही आणि इथं तो मेला इथं त्याला गाडलं मराठ्यांनी तर हा मोठा पराक्रम हे लोक हे वाचल पाहिलं आपण हे जर आपण हा पाणच काढून टाकलं आणि औरंगजेब पुसून टाकला तर शिवाजी महाराजांचा कोण शत्रू होता किंवा हिंदू स्वराज्याचा कोण शत्रू होता माहीत पाहिलं आपल्याला आणि म्हणून त्याचा इतिहास लिहायलाच पाहिजे इतिहास लिहायला पाहिजे की हा महाराष्ट्रात मेला याला हिंदू स्वराज्याच्यातल्या सगळ्या मावळानी त्याला इथं गाठलं शिवाजी महाराजांच्या नंतर संभाजी महाराज असतील ताराबाई राणेसाहेब असतील राजाराम महाराज असतील गाडलं मग संताजी घोरपडे असतील धन जाधव ते संताजी घोरपडे टेरर होते ज्यावेळी राजाराम महाराज नऊ वर्ष नऊ ते दहा वर्ष झिंझी त्यांचं मराठ्यांचं साम्राज्य चालत होते जे संताजी घोरपडे ज्या मोहिमे हाती घेतलेले ते म्हणजे घाबरून त्याचे संताजी घोरपडे आले पण कोणाच्या विरोधात त्यांची लढा असायचा त्या मोगलाच्या विरोधात ना हे सगळं हे लिहायला पाहिलं मग आपण तो शब्दच काढला गाळला तर आपला शत्रू कोण अह आपला शत्रू होता एवढा मोठा शत्रू होता तरी मराठी घाबरली नाही मराठा साम्राज्य हे दुसऱ्या राज लोकांच्या पेक्षा वेगळं साम्राज्य हे यालाच पाहिजे